बस ठीक है। मैं इसका बारह एक ले लूँगा। हाँ कैन यू रिकॉर्ड दिस ऑन माय पर्सनल दिस बाकी ठीक है। बाद बाद में देख लेना ये वहां के नाम ना हो बात चार साफ करने का सहाय वास्तवी पाठशी प्रतिसमर्थ गुरु नानक ध्याय फिर रामदास सहाय आदि हर गोबिंद सिमरन श्री हर राय श्री हर कृष्ण ध्याई है निष्ठे सब जाए तेग बहादुर सिमरिया करना मिलया वाई सब थाई होए सहाय दसवें पातशाह साहब श्री गोबिंद सिंह महाराज पंथे वाली मठे दाते सब थाई होए सहाय दसवें पातशाह जी आत्मी जो श्री ग्रंथ श्री पाठदादा ध्यान धर के बोलो जी वाहेगुरु पंजा प्यारियां चो सबजादियां चालियां मुक्तियां कठियां जपियां तपियां जो नंद पिया बन के छकिया देख चलाए टेक वाहे देख समकरण कीता तना प्यारियां सचियारियां दी कमाई दा ध्यान धर के बोलो जी वाहेगुरु सिंघा सिंघणियां ने धर्म के इसके बंधन कटाए खोपड़ियां कलर होइयां टप्पियां ते चढ़ियारियां नाल छिर गए गुरुद्वारियां दी सेवा लई कुर्बानी कीतियां धर्म ही मारिया सिखे के स्वस्थ संगे वाहे गुरु दी पवित्र कमाई दा ध्यान धर के बोलो जी वाहेगुरु वाहेगुरु हे निमाणियां दी मान ताणियां दे ताणे उटियां दी ओ सच्चे पाप वाहेगुरु धन धन साहिब श्री गुरु नानक देव जी महाराज जी आप जी दे महान पवित्र स्थान गुरद्वारा जन्म स्थान काणा साहिब जी विखे धन धन सतगुरु श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज जी आप दी पावन पवित्र चरण कमलों की अरदास बेनती है सतगुरु जीओ आप दर करते सेवक अवदर करते प्रीतवान भारत निवासी पातशाह जीओ गाली बिंद्र यादव चरण कमल च हाजिर हुए हैं आप दे दर कर दी हाजरी पर दिन पातशाह जी कृपा करनी इन्हों की शीश से अपना मेहर पर तकना हाजिर तक प्रवान करनी या तकली करनी
ਦਰੋਂ ਪ੍ਰਣਾਮ ਦੀਆਂ ਦਾਤਾਂ ਗੁਰਸਿੱਖ ਜੀਵਨ ਪਰਿਵਾਰ ਅਤੇ ਸੁਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਚੜ੍ਹਦੀਆਂ ਕਲਾਮ ਬਖਸ਼ ਕਰਨਾ ਹਰ ਪ੍ਰਕਾਰ ਲਿਖਿਆ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰਨੀ ਸੁੱਖ ਹੋਵੇ ਨਾਮ ਚਿਤ ਆਵੇ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਰਬਤ ਤਾਪ ਹੋਵੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਇਹਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਰਾਏਪੁਰ ਦੀ ਤਲਵੰਡੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਇੱਕ ਰਾਏ ਪਿੰਡ ਦੇ ਨਾਲ ਰਾਏ ਬਲਾਕ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪਿੰਡ ਵੱਜਦਾ ਸੀ ਰਾਏਪੁਰ ਦੀ ਤਲਵੰਡੀ ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ ਆਪ ਜੀ ਦੀਆਂ ਕਰਾਮਾਤਾਂ ਹੋਈਆਂ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਰਾਏ ਬਲਾਕ ਦੇ ਰਾਏਪੁਰ ਦੇ ਬੇਟੇ ਸੀ ਰਾਏ ਬਲਾਰ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਅੱਖੀਂ ਕਰਾਮਾਤਾਂ ਦੇਖੀਆਂ ਉਹ ਬੜੇ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋਏ ਬੜੇ ਮੁਤਾਸਰ ਸੀ ਆਪ ਤੋਂ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਅੱਧੀ ਜਾਗੀਰ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਉਹ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੇ ਨਾਮ ਕਰਤੀ 750 ਮਰਬਾ ਜ਼ਮੀਨ ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ ਵੀ ਇਸ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਮ 'ਤੇ ਔਰ ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਜਿਹੜਾ ਫਿਰ ਨਾਨਕਾਣਾ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਨਾਨਕਾਣਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਨਾਨਕਾਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਸੱਤ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਬੈਠੇ ਜਿੱਥੇ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕੀਤੀ ਜਿੱਥੇ ਆਪ ਦੀ ਕਰਾਮਾਤਾਂ ਨੇ ਸਭ ਨਿਸ਼ਾਨ ਕੀਤੀ ਕਿਆਰਾ ਹਰਿਆ ਹੋਇਆ ਸੱਚਾ ਸੌਦਾ ਕੀਤਾ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਯਾਦਗਾਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ 'ਚ ਨੇ ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਥਾਨ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਆਦਿ ਗੁਰੂ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ ਆ ਇਹ ਮੁੱਢ ਹੈ ਸਿੱਖੀ ਦਾ ਧੋਰਾ ਹੈ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਆਰੰਭਤਾ ਉਸ ਇਸ ਪਵਿੱਤਰ ਸਥਾਨ ਤੋਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਰਹੀ ਮੈਂ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਆਈ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬੁਲਾਵਾ ਸੀ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਆਈ ਹਾਂ ਬਿਨ ਭਾਗਾਂ ਦਰਸ਼ਨ ਨਾ ਥੀਏ ਭਾਗਾਂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਦਰਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਬਿਸਕੀ ਦੀ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਹਾਂਜੀ ਮੇਰੇ ਡੈਡੀ ਇੱਥੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਨਮ ਇੱਥੇ ਹੋਇਆ ਸੀ ਇੱਥੇ ਬਾਹਰ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਯਾਦਗਾਰ ਵੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਆਏ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦਾ ਕਬਜ਼ਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸਿੱਖ ਰਾਜ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਫਿਰ ਮਹੰਤ ਕਾਬਜ਼ ਹੋ ਗਏ ਮਹੰਤਾਂ ਦਾ ਕਬਜ਼ਾ ਹੋ ਗਿਆ ਅਤੇ ਮਹੰਤਾਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਕਬਜ਼ਾ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬੜੀ ਬਦਉਨਤੀ ਕਰਦੇ ਸੀ ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਕਬਜ਼ਾ ਛੁਡਾਇਆ 1921 ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ 200 ਸਿੰਘ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਭਾਈ ਲਛਮਣ ਸਿੰਘ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਥੇਦਾਰ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੰਡ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਉਂਦਾ ਪੱਠਾ ਬੰਨ ਕੇ ਸਾੜ ਕੇ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਬਾਕੀ ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ ਬੜੇ ਬੇਦਰਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕੁਆਲਿਆਂ ਨਾਲ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨਾਲ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰ ਕੇ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤਾ ਪਰ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਹੀਦੀਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਟਾ ਕੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜਾ 21 ਫਰਵਰੀ 1921 ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਦੁਬਾਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਬੰਧ ਸਿੱਖਾਂ ਤੋਂ ਹੋਇਆ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਯਾਦਗਾਰਾਂ ਬਣੀਆਂ ਨੇ ਜਿਸ ਜੰਡ ਦੇ ਨਾਲ ਪਏ ਲਛਮਣ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਸਾੜ ਕੇ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਜਿੱਥੇ ਸਾਰੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸੰਸਕਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸਮੂਹ ਸੰਸਕਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਉਹ ਵੀ ਇੱਥੇ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਾਰਨ ਜਦੋਂ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਆਏ ਸੀ ਇੱਥੇ 1928 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਜਦੋਂ ਸੋਨੀ ਦੀ ਪਾਲਕੀ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸੀ 7 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਉਦੋਂ ਜਿਹੜੇ ਪਾਲਕੀ ਸਾਹਿਬ ਲਿਆਉਂਦੀ ਸੀ ਸੋਨੀ ਦੀ ਉਹ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਯਾਦਗਾਰ ਉੱਥੇ ਲਗਾਈ ਗਈ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦੀ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਓ ਤੁਸੀਂ ਬਾਕੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਨਾਲ ਪਾਲਕੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਚੱਲ
स्टिल्स भी ले लें, मूवी बता इतनी काफ़ी है, स्टिल्स ले लें। ये अब जरा आप आइएगा। अच्छा हाल है? लो बिस्मिल। आप लीजिए, आप लोग इधर। ओ शेरी झंडा जी झंड कहते हैं इधर आके पढ़ लेंगे। पढ़ लेंगे हम पानी पंजाब पढ़ लेंगे पंजाबी। नहीं नहीं पढ़ लेंगे इधर आ जाओ। आप जी ने प्रसाद ले लिया जी, इंटरव्यू करना है जी, इंटरव्यू ठीक है। हां जी वो इस साइड पे करना है। चलो ठीक है, क्योंकि वो एक हिस्टोरिकल प्लेस है, वहां पे इनके आने की यात्रा भी तो उसी तौर पे उसके लिए है ना। इन्हें तो बुलावा बड़ा तगड़ा सी मैंने आज कितने इन्हें बुलाया है। और साना जिथे सारे शहीदों का जो 1931 शहीद होए साके दे विच और जिन्हें की बदौलत गुरुद्वारा साहब आजाद होया। सरदार जी देखते कितने साड़ियाँ ड्यूटियाँ लाती हैं मां जान कर बहुत जान कर रही हैं मां ना फसे साढ़े चेयरमैन डिस्टर्ब नहीं हो रहा। अच्छा अच्छा बहुत प्यारी है ते बहुत बहुत प्यार बहुत प्यार है। ठीक है वो बाहर की जो इंट्री इधर ही कर लो, इधर ही करना डॉली जी इधर। हां हां कर लो इधर ही कर लो इधर इस साइड पे आप इधर आ जाओ और आप इधर से। हां कैसा महसूस हो रहा है? पर वो तो आपने अच्छे देख लिया होगा, यहाँ आके तो मुझे यही लग रहा है कि बुलावा तो नहीं करता, इन्होंने बुलाया पूरा। अभी क्या है मतलब तो ये परमात्मा ही जानता है, पर इन्हीं का बुलावा है यहाँ मुझे आना था। इंडिया से एक बस
ਕਿ ਫਨਕਾਰ ਵੀ ਔਰ ਬਹਸੀਅਤ ਸਫਾਰਤਕਾਰ ਵੀ ਔਰ ਮੁਹੱਬਤੋਂ ਕੀ ਫਕੀਰ ਵਾਲੀ ਬਿੰਦਰਾ ਆਜ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੇਂ ਹੈ ਤੋ ਵਾਗਾ ਬਾਰਡਰ ਸੇ ਲੈ ਕੇ ਯਹਾਂ ਤੱਕ ਕਾ ਸਫ਼ਰ ਕੈਸਾ ਰਹਾ इसमें कोई दो राय नहीं है। काफ़ी लोग काफ़ी प्रश्न चिन्ह है उनके जहन में कि सोचते हुए ये कि आप वहाँ हैं, अभी भी लोगों को यकीन नहीं हो पा रहा है कि मैं अभी भी इसे आप क्या कहेंगी, इस रिश्ते को आप क्या कहेंगी, इतने दूर आने के बावजूद आपको कैसा लगता है, वहाँ की मिट्टी आपके लिए क्या मांगी? वापस आओ, सारे मिलो, एक हो, जुटे दोस्ताना, और भी अब भाईचारा जैसा हो जाए, क्योंकि बस बहुत हो चुका है। वाली जी, आपने आर्ट की दुनिया में इतना अच्छा काम किया है, आपको पाकिस्तान में बहुत कमर्शियल काम भी करती हैं और आप नेटवर्क किरदारों में भी बहुत अच्छी हैं, आपको बेसिकली क्या पसंद? पसंद समय समय की बात होती है, जैसे जैसे समय होता है वैसे वो चीज़ें पसंद होती हैं। और क्या बताना, बिच्छू की लड़ाती माँ से लेके तो बिग बॉस की नटकर डाली कंट्रोवर्शियल भी बहुत ज़्यादा हो रहा, तो वो कैसा एक्सपीरियंस? एक्सपीरियंस क्या है, वो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप क्योंकि आप जैसे हो वैसा दिखाई दे रहा है, तो हाउ डज इट मैटर, क्योंकि आप हैं और जब आप सही हो तो सब सही है, तो हाउ डज इट मैटर। आप एक डैडी फनकारा का लेबल? हाँ, मैंने पता है क्योंकि मैं ही डैडी, तो होएगा ही डैडी फनकारा का लेबल। कैसा लगता है कि अपने आप को, कि जब मुझे डैडी कहा जाता है, बिग बॉस के सलमान खान और संजय दत्त वो भी एकदम खड़े हो गए थे, वो क्या लम्हा था? आपने उन्हें सोचने पे मजबूर कर दिया कि डॉली इज इट एंड आर्टर, वो क्या लम्हा था? वो ऐसा लम्हा था क्योंकि मैं सलमान भाई को बहुत दिलो जान से प्यार करती हूँ, एज ए ब्रदर भाई हैं हमारे, बहुत इज्जत करती हूँ और वो भी हमें बहुत प्यार करते हैं, मैं तो उनकी छोटी बहन हूँ और उनको उनके सामने तो मैं तो ऐसा हो जाता है कि जब मैं बाहर आई तो मुझे रोने के अलावा अपने अंदर से आंसू निकल गए कि एक भाई को मैं अभी क्या बोलूं, क्या कहूं और क्या ना कहूं, कितने गिले कितने शिकवे जो अंदर हुए एक वो आंसू से ही शेयर हो गए, सब कुछ चेहरे ने ही बयान कर दिया, एक अपने आप ही जो आंसू निकल आए उनको देखते हुए। अच्छा, ये तो खुशी का लम्हा भी था कि उनके पास है, कि कैसा होता है। अच्छा, ये पाकिस्तान और इंडिया के बीच में जो एक मुश्तरका फिल्म साजी के बारे में बात होती है, तो ये बताइए कि क्या आपसे ये समझती कि होना चाहिए इंटरचेंज आपस में, होना चाहिए कलेक्शन होनी चाहिए, फनकारों को इधर से उधर उधर से इधर आके एक सफाती पैगाम देना चाहिए? सबसे पहली ये बात है कि हम यहाँ इस बारे में बात ना करें गुरुद्वारे में, मैं इसके बारे में बहुत गौर फरमाना चाहती हूँ, जो यहाँ पर हुआ है वो जो नहीं होना चाहिए, इंडस्ट्री जो बंद हुई है नहीं होने चाहिए, सारे क्रिएटिव लोग को फिर मिलकर फिर शुरू करनी चाहिए, फिल्म इंडस्ट्री खड़ी करनी चाहिए। कुछ लोगों ने गंद जो फिल्म इंडस्ट्री में यहाँ पर फैलाया है उसे बैंड कर देना चाहिए, और बहुत सारा टैलेंट है यहाँ पर, खूबसूरती तो जगह जगह है, हर मतलब हर एक कैसे कहें हम आपसे, ज़रा सा आगे आगे बढ़ते रहते हैं तो खूबसूरती और दिखती जाती है सब जगह में, तो चाहे वो इंसान बोले, चाहे वो जगह बोले, चाहे वो प्यार बोले लोगों का, ये मैंने देखा है और अपनाया, हर मिनट मैं एक्सपीरियंस भी कर रही हूँ यहाँ पर, तो इट्स सो ब्यूटीफुल। और इसमें मुझे लग नहीं रहा है कि लोगों को इस तरीके से लग रहा है कि मैं पाकिस्तान में, मुझे नहीं लग रहा कि मैं पाकिस्तान में, मुझे तो लग रहा है मैं अपने शहर में। अच्छा, ये बताइए कि ननकाना से आपकी जो जज्बाती और मजहबी वाबस्तगी है, इसके बारे में यहाँ गुरु नानक देव जी का ये जो जज्बाती थी मैंने अंदर देखा, वो डॉली नहीं थी वहाँ पे, एक बिल्कुल एक परमात्मा के हाथ झुकी हुई और आजिज सी लड़की थी कि जो अपने गुनाहों के लिए और अपने पछतावों के लिए यहाँ पे आई है और उसको मोहब्बत और मिल गई और वो और आजिज हो गई। कोई गुनाह के लिए नहीं, कोई पछतावा के लिए नहीं, ये बात गलत है आपकी, ये उस चीज़ के लिए आंसू निकले हैं कि ये जगह में मेरे पिताजी पैदा हुआ, तो मैं आज यहाँ पर हूँ कि ऐसे लगा मुझे कि उन्हीं का बुलावा था, माता जी ने मुझे इसलिए बुलाया उनका जन्म स्थान देखने के लिए कि वो यहाँ, क्योंकि मैं उनकी लाडली थी, तो उनके बारे में सोचते हुए आंसू आ गए। और रहा सवाल पाकिस्तान का,
सब चीज़ें प्यार मोहब्बत रहना चाहिए, अमन शांति रहनी चाहिए। और कौन अलग है, आप भी, आपके अंदर भी वही खून है जो मेरे पास है, मेरा खून भी आपके पास जो है वो सेम है, तो अलग क्या है इसमें। तो ये सोच के बहुत होता है कि कुछ लोग गंध जो फैला रहे हैं उसके खातिर दूसरे भुगतते हैं। यहाँ पर मैंने इतने लोगों को देखा है कि इतना प्यार करते हैं हिंदुस्तान से, और दुख होता है कि वो चाहते हैं कि दरवाजे खुले हिंदुस्तान में उनके लिए भी, और उनकी हर तरीके से तरक्की हो गई, और यहाँ के लोग भी चाहते वही हैं, वहाँ के लोग यही चाहते। तो क्यों फिर दूरियाँ हैं इस बारे में सोचते हुए बहुत, एक हर किस्म का बहुत सारे क्वेश्चन नहीं होना चाहिए। वो वैसे भी मेरे साथ रहते हैं हमेशा, और वो ही एक ताकत है जो मेरे साथ है। और मुझे खुशी दिली इतनी हो रही है कि नानक साहब गुरुद्वारे में मैं आज आई हूँ। अभी आते आते मैंने मम्मी जी से फ़ोन किया और मैंने कहा मैं दरबार साहब जा रही हूँ। मुझे मेरे लिए प्रेयर करना, दुख है कि मैं उनको नहीं लाई, उनको ले आना चाहिए था, मुझे सबको ले आना चाहिए था। बिल्कुल घर पे सारे बोल रहे थे, और जब मैंने स्टेटस डाला फेसबुक में सारे कह रहे थे हमारी तरफ से अरदास करना, सभी लोगों को आना है, सभी लोगों को मिलना है सभी से। तो इस तरीके का दूरियाँ क्यों है, क्यों है ये सब चीज़ें जो नहीं होनी चाहिए। वो मेरा तो क्लियर हो, ये आपके अंदर की जो जज्बातियत है, ये जो लगाव है, ये जो सच्चा और खरापन है जो आपके आंसुओं से छलक रहा है, आपके लहजे से छलक रहा है, क्या इस लहजे को औरों में बांटना चाहिए कि ये प्यार इतनी तड़प जो है वो दूसरों तक पहुँचे और वो फिर इस चीज़ के लिए ख़त्म हो जाए। जैसे आप कहते हैं बस, और बस बस बहुत हो चुका अभी मेरे सरदार भाइयों को देख के। मुझे इतना वो हो रहा है कि मैंने पहले भी इतनी खुशी हुई है मेरे यहाँ के, मैं बाबा जी के दरबार आई हूँ जो उनका जन्म स्थान है अमृतसर, गोल्डन टेम्पल आके चली जा यहाँ आई हूँ पहले। गुरु आपको यहाँ पे आने की जरूरत है, और आपकी ये जो जज्बाती वाबस्तगी है, आपका प्यार है, आपके अंदर का सच्चा खरा बहुत इंसान है, कम लोगों को कहते हैं ना उनकी बुलावत, उनकाओं पर हमेशा कहते हैं। मैं अपने आप को बहुत खुश नसीब मान रही हूँ इस वक्त कि मैं यहाँ हूँ, और बुलाया तो इन्होंने ही है मुझे यहाँ पर। उनकी बात जरूर कुछ ना कुछ तो बात है जो उनका बुलावा यहाँ तक मिली है। आपकी वो रिलेशनशिप है कि जो कितनी बॉन्ड मिली है आपके साथ, कि वो आपको खींच के, और मेरी भी दुआ है कि आप मैं बात सब जो प्यार के सकीन है, जो फनकार है, मोहब्बत बांटते हैं, अब मोहब्बत इंडिया से पाकिस्तान आई है। ना आपने इंडिया के लिए ऐसा सोचा, ना आपने पाकिस्तान के लिए सोचा, आपने दोनों को दो आँखों का दर्जा दिया। तो इन दोनों आँखों को हमने बहते रहे, जो बार बार जज्बाती होकर बह जाती हैं, जो बार बार सपनों के लिए तड़पती हैं, जो बार बार इस चीज़ का इजहार करती हैं, ये लम्हे आपकी ज़िंदगी में मैं क्या कहूँ, अभी मेरे पास लफ्ज़ नहीं है के लिए। मुझे इतनी खुशी मिल रही है, मैं यहाँ बैठी हूँ, दोनों बैठना चाहूँगी। दो मिनट बैठे आप, दो मिनट बैठे, दो मिनट वास्ते बैठे, दो मिनट बाय। आ जाए बना ले।
उससे बड़ा तो कोई नहीं है परमात्मा से, वो सब जानी जान है, हर चीज़ वो जानते हैं, हर चीज़ उनके उनके हुक्म के बगैर एक पत्ता तक नहीं हिलता। मैं सिर्फ यही मानती हूँ और मैं ये हमेशा यही दुआ करती हूँ, अभी भी यही दुआ करते हुए मैं निकली बार जो मैं कहना चाहूँगी कि मेरा सर झुकाए तो आपके दरबार में ही झुकाए सिर्फ, इतनी। और जाते जाते ये भी कहना चाहूँगी कि दो देशों में ये जो दरारें हैं, जो तीसरे चौथे दूसरे मुल्क जो फ़ायदा उठा रहे हैं, ये सब नहीं होना चाहिए। और सारे समझदार हैं, बहुत समय बीता जा रहा है, इसमें बातें खुल जानी चाहिए और जिसको जो फ़ायदा उठाना मिल जाता रहता है ज़िंदगी में, अच्छी पूरी में प्यार से सब चीज़ें होनी चाहिए। कोई इंसान बुरा नहीं, सभी अच्छे हैं, क्योंकि आप अच्छे हो सारे ही अच्छे होते हैं, आप अच्छे हैं, सामने वाले अच्छे हैं। और मैंने देखा, मेरा एक्सपीरियंस है यहाँ पे, मैं मुझे 3-4 दिन हो गए हैं यहाँ पर अब, और मैंने तो कुछ ऐसा नहीं पाया है कि जिस तरीके से बातें होती हैं। और मुझे बड़ी हैरानी फील होती है जब लोग कहते हैं कि क्या पाकिस्तान ऐसा है जो हम सुनते हैं, मैंने कर लो बात, कैसी बातें कर रहे हैं। तो ये एक गैप, लैक ऑफ कम्युनिकेशन, बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप लोग नहीं जानते, बहुत सारी चीज़ें जो हम लोग वहाँ पर नहीं जानते हैं, चीज़ें खत्म जानी चाहिए। एक दूसरे को जानना चाहिए, खुश रहना चाहिए, जिंदगी है कितने तरह की, तो खुश खुशी से प्यार से क्यों ना बताएं, क्या ले जाना है और क्या दे जाना है किसी को। इंडिया से आई हुई डॉली बन रही, किसी कार की मकान नहीं है, बहुत के हवाले से नाम जाना जाता है इनका, पाकिस्तान में भी और इंडिया में भी, और वर्ल्ड में डॉली बन रही को एक बहुत ही मेहनती आर्टिस्ट के तौर पर तकलीम किया जाता है। और ये खुशकिस्मती है कि पाकिस्तान की के ऐसी पनकारा पाकिस्तान में आई और जिन्होंने अपने जज्बात का दिल तौर पर इजहार किया, न सिर्फ इजहार किया बल्कि उन्होंने अपने अंदर की जो फीलिंग, जो बार बार उनका रोना था, जो बार बार उनका जज्बाती होना था, वो इस चीज़ की दलील है कि मोहब्बत जो है वो चाहे इंडिया से आए या चाहे पाकिस्तान से आए, मोहब्बत सफ़र करती है और मोहब्बत कहीं पर भी अपने आप को मुंजमद नहीं करती। मोहब्बत हमेशा चलती रहने का नाम है, ज़िंदगी जो है मोहब्बत के साथ चलती है और प्यार जो है वो ऐसे बनकर के एक बहुत ही खूबसूरत आर्टिस्ट की अंदर की आवाज़ है जिसमें उसने ये जाहिर किया है कि मोहब्बत जो है वो हमें डिस्ट्रीब्यूट करनी चाहिए और बस कर देना चाहिए ये सब कुछ, ये जो दीवारें हैं इनके बीच में जो सफ़ीर हैं उनको आते जाते रहना चाहिए। और डॉली जी, मैं आपकी बहुत शुक्रगुजार हूँ मेट्रो वन के लिए, आपने इतना टाइम दिया और आपने इतनी मोहब्बत बांटी यहाँ पर आके, और आप चूँकि ख़ुद मानती हैं कि आपको बुलाया गया यहाँ पर, तो आपने अपने बुलाने की वजह से यहाँ पर अपनी जो अंदर की जो फीलिंग्स थी वो शेयर की। मैं आपके रूप में बहुत दुआ गो हूँ और मैं ये दुआ करती हूँ कि आपको यहाँ पे आना बार बार नसीब हो। और कुछ पैगाम देना चाहेंगी आपके उन फनकारों के लिए जो इंडिया में आती है, खसूसी तौर पे जिन्होंने आपसे कहा था कि आप अरदास कीजिएगा वहाँ पर, बेनती कीजिएगा। मैं सभी के लिए वैसे अरदास कर चुकी हूँ यहाँ पर, और आते आते मेरे जो अपने जो दोस्त हैं, अपने जो मेरे भाई हैं, जो मेरे सब जान पहचान वाले हैं, जिनको मुझे फ़ोन करना था कि एक फ़ोन से उनकी दुआ कबूल हो जाए, एक फ़ोन से उनकी अरदास यहाँ पर आ जाए, तो एटलीस्ट वो बात करने से रास्ते में, क्योंकि इनके दरबार तो हम रास्ते में पहुँच ही गए थे एंट्री पर, फ़ोन वगैरह करके, तो उनकी प्रेयर्स भी यहाँ पर आ रही हैं और सभी ने प्रसाद भी मांगा है, प्रसाद ले आई है पुत्र साढ़े वास्ते, तो अच्छा लगता है। और मैंने सबको कहा, इतनी खुशी से अंदर फोन करते हैं, गाने भी सुनाए मैंने सबको यहाँ के, आपके बहुत सारे
मेरे दो चार फेवरेट है जो मैं दरवाजा यहाँ पे नहीं आऊंगी नहीं जी, हम एक बहुत हम अब आपको वो भी दिखाएंगे डॉली वेंद्रा का, वो जो कलरफुल कलर है ना जो अभी तक हमने आपको नहीं दिखाया, हम अभी आपको चले आएंगे। जी एक हमारे लिए तारीखी इंटरव्यू है और हम इसको मुझे थोड़े और प्रसाद मिल जाएंगे क्योंकि बॉम्बे लेके भी लेके जा रहा है। अभी आप कितनी देर इधर हैं? कुछ मैं मेरे प्रोग्राम का मुझे पता नहीं है। बहुत प्यारे हो गए, सही हो गया ना, बहुत मजा आ गया। कौन है ये डिस्ट्रिक्ट के चेयरमैन? ज्यादा बंदे उसकी था। अच्छा जरूर जरूर जरूर, वो तेरा अगर और भी इंटरव्यू करना है या और तो निकलो सारे भी और जी अभी तो मैडम इधर से, मैडम इधर से, इधर से कौन सा तो 24 घंटे बिठाए रखे हैं इनको, आप वहां जाके पहुंच गए इनको होटल का जो उनकी पूरी ग्लैमरिंग है वो भी आए। जी जरूर लिखे है मस्त उठ फरीदा, फरीदा उठ फरीदा, उजम ओस शास सुबह निमाज गुजार जो सर साईं ना नीवे सो सर का काप काप ये जो सर उसके आगे ना झुके उसको कप दो। मेरी फोटो मिली ना मैं ये ओ वाली हां, अच्छा अच्छा वीडियो लिया ना भाई अपने, सारी बनाई है मैंने जो जिस तरह आपने बनाती है पूरी है, पूरी है, अब तो मेरा खत्म हो गया। अच्छा कोई नहीं मैं बना रहा हूँ जाते हो, वो फोटो एक ले सकते हैं आप ताकि हमारा वाला हाँ ले सारे ही आपके हैं, सारे जो फोटो अभी मिल जाएगी ना तुरंत। अच्छा आप एक फोटो लेंगे हमारी प्लीज, आ जाओ पीछे तुम भी वो थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा, चल रहा है चल थोड़ा अगे हो कर दे मिल जाने ना इतने ही मिल जाने कंप्यूटर पढ़ा देने पढ़ा देख लिया फिर जिन्हें जिन्हें वेट होता है वो मिल लेते हैं, ऐसे मिलती हैं। तीन दिन से मैं वेट कर रही हूँ जूते पहन सकते हो आप तो? हाँ जी बैठ के पहना कुर्सी में खाएगी तो बिना ही क्यों जी मैं खाएगी तो बिना ही इतना बड़ा सबसे वास्तविक बसा के मैं तेरी फोटो नहीं दूर दूर नहीं हूँ मोबाइल ही उन्ना था। अच्छा ब्लैक अपने से बोलो अपने तो यादव से बांध कोई उठ ही अलग गुरुद्वारे ही है तू बाहर है ना ओह ना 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 हेलो सर जी यासीन साहब कहते सब कुछ तो ठंडा पत्ता हेलो लाइट है बना ओ नहीं अच्छा तो बना
ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਤੇਰਾ ਤੇਰੀ ਫੋਟੋ ਦੇ ਮੋਬਾਈਲ ਦਾ ਸਿਰ ਜੀ ਅੱਗੇ ਜਾ ਵਧੀਆ ਲੋਕ ਜਹਾਂ ਮੈਂ ਖੜੀ ਹੋ ਵਹਾਂ ਕਾਮ ਹੋਣਾ ਹੀ ਹੋਣਾ ਹੈ ਤੋ ਜਹਾਂ ਅਗਰ ਕਿਸੀ ਨੇ ਪਾਣੀ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਆ ਲੋਕੋ ਕਾ ਔਰ ਕਚਰਾ ਨਹੀਂ ਉਠਾਤੇ ਸਫਾਈ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ ਬੀ ਐਮ ਸੀ ਜਿਸਕੋ ਕਹਿਤੇ ਹੈ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਮੈਂ ਤੋ ਵਹਾਂ ਪਰ ਮੈਂ ਖੜੀ ਹੋ ਜਾਤੀ ਹੂੰ ਜਾ ਕੇ ਤੋ ਬੀ ਐਮ ਸੀ 15 ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਸਭ ਚਾਲੂ ਹੋ ਜਾਤਾ ਤੋ ਯੇ ਅਸ਼ਰਫ ਹੈ ਜਦੋਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਰਾਂਗੇ ਉਦੋਂ ਫੋਟੋ ਖਿੱਚ ਕਿੰਨੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਮੂਵੀ ਬਣਾ ਦੇ ਆਪਾਂ ਹੁਣੇ ਕਢਾ ਲੈਣੀ ਸਾਰੀ ਹੁਣੇ ਕਢਾ ਲੈਣੀ ਤਸਵੀਰਾਂ ਨਾਲ ਇਹ ਵੱਜੇ ਯਾਰ ਆਪਣਾ ਇੰਡੀਆ ਕੇ ਇੰਡੀਆ ਕੀ ਕਰਦੇ ਡੂੰਘਾ ਦੇਖ ਲੋ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡੇਰਾ ਗਹਿਰਾ ਵਾ ਨਹੀਂ ਲੈ ਮੈਡਮ ਉੱਪਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਉੱਪਰ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸਾਰਾ ਮਿਲ ਗਿਆ ਨਾ ਕਰ ਪਕੜ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਹਾਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦੀ ਬੋਤਲ ਮੰਗਵਾ ਦੀ ਲਗੀ ਹੋਈ ਹੈ ਬਹੁਤ ਦੇਖੋ ਲੱਗੀ ਖਾਲੀ ਉਹ ਬੋਟਲ ਬੋਤਲ ਲੈਣ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਸੇ ਭਰੂੰਗਾ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਸੇ ਭਰੂੰਗਾ ਆ ਜਾਤੇ You feeling so energetic to yourself? I'm feeling so good now, refreshed. Refreshed and relaxed? Yeah, beautiful. So it's a very pleasant day for you. Yeah, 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 very much. ਬਹੁਤ ਇੱਕ ਪਾਕ ਜੋ ਵੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀ ਕੇ ਜੋ ਇੱਕ ਫੀਲਿੰਗ ਹੈ ਚਿਹਰੇ 'ਤੇ ਲਗਾ ਕੇ ਹਮਾਰੇ ਘਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਵੀ ਹਰ ਦੋ ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਜਲ ਛਿੜਕਤੇ ਹੈ ਚਿਹਰੇ ਕੇ ਉੱਪਰ ਕਿਤੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਰੁਕ ਜਾ ਮੈਂ ਜਲ ਲਾ ਰਹੀ ਹਾਂ ਤਾਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਮੈਂ ਮੰਮੀ ਕੁਛ ਬੁਖਾਰ ਹੋਇਆ ਸਰਦੀ ਹੋਏ ਠਹਿਰ ਜਾ ਮੈਂ ਜਲ ਲਾ ਰਹੀ ਹਾਂ ਤਾਂ ਐਸੇ ਸਪਰੇ ਮੈਂ ਚਿਹਰੇ 'ਤੇ ਸਪਰੇ ਕਰਕੇ ਜਲ ਘਰ ਮੈਂ ਅਭੀ ਵੀ ਔਰ ਸਪੈਸ਼ਲ ਬੋਲਾ ਅਭੀ ਸ਼ਫਾ ਹੋਤੀ ਹਾਂ ਆਹੋ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਇਹ ਖੂਬਸੂਰਤ ਬਾਤ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਵੀ ਆ ਰਹੀ ਸੀ ਜਦੇ ਘਰੋਂ ਤਦੇ ਵੀ
ਸਹਿਰ ਜਾ ਮੈਂ ਜਲ ਲਾ ਰਹੀ ਹਾਂ ਅਰਦਾਸ ਕਰਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਹਨੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰ ਨਹੀਂ ਤੁਰ ਜਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਲਾ ਰਹੀ ਹਾਂ ਮੈਂ गाली पाकिस्तान आके भी अपनी मामा को कैसे याद कर रही है देखे बहाने बहाने से उनको अपनी माँ माँ ही होती है ना इसे कहते हैं माँ का माँ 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 ही होती है खड़े होके अपने बाबा को याद किया और यहाँ आके मैं अपनी मामा को याद माताजी को याद कर रही है वो आना चाह रही थी ना इसीलिए आ जाए हाँ जी चलो फिर वो भर के दे देंगे ना किसी चाय की पीना चाहिए।